नमस्कार राजस्थान, आपके पसंदीदा डिबेट शो 5 के प्रहार में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ हेमंत कुमार। प्रदेश में खांसी की सिरप लगातार लोगों की सांसें छीन रही है। शनिवार को चूरू से जयपुर लाए गए 6 साल के मासूम ने दम तोड़ दिया। परिवार का यह दावा है कि बच्चे को सरकारी अस्पताल से मिली सिरप पिलाई गई थी और इससे पहले भरतपुर में 2 और 1 सीकर में बच्चे के साथ ऐसा ही हुआ। लेकिन चिकित्सा विभाग और सरकार इस तरह के दावों को बेबुनियाद बता रहे हैं। चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर ये कह चुके हैं कि बच्चों की मौतें सिरप पीने से नहीं हुई हैं। अब लोग ये पूछ रहे हैं कि सरकार ही बता दें कि आखिर ये मौतें फिर कैसे हुई हैं। उधर नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने कहा कि ब्लैक लिस्टेड कंपनी से सिरप की सप्लाई क्यों हो रही है, इसमें बहुत बड़ा भ्रष्टाचार इसके अंदर नजर आ रहा है। टीकाराम जूली के आरोपों को लेकर के बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़ ने पलटवार किया। कहा, कांग्रेस के शासन में घटिया सामग्री चिकित्सा विभाग में खरीद ली गई थी। मजबूरी में बीजेपी की सरकार को इसी घटिया सामग्री का उपयोग करना पड़ रहा है। उन्होंने खरीद में कांग्रेस पर कमीशन खोरी के आरोप लगाए। इसी पर आज करेंगे प्रदेश की सबसे बड़ी चर्चा। पहले रिपोर्ट देखिए। सिरप पर कहर, कई मौतें, कई बीमार। कब सिरप मौत मामले को लेकर सियासत तेज। कांग्रेस ने कहा, ब्लैक लिस्टेड कंपनी से सप्लाई क्यों ली। जो कंपनियां ब्लैक लिस्टेड हैं या बदनाम हैं, जिन पे बार बार आरोप लगते हैं, तो उनसे सप्लाई क्यों लेते हैं। नेता प्रतिपक्ष ने बताया, बहुत बड़ा भ्रष्टाचार। ये खरीद ऐसे लग रहा है कि जैसे बहुत बड़ा इसके अंदर स्कैंडल हो, बहुत बड़ा भ्रष्टाचार इसके अंदर नजर आ रहा है। बीजेपी का जवाब, कांग्रेस राज में हुई थी खरीद। किस किस प्रकार से घटिया सामग्री खरीदी थी कांग्रेस के समय में, उनको मजबूरी में उसका उपयोग करना पड़ रहा है। सिरप का कहर, कितना जहर। तो सिरप का कहर, कितना जहर, इस पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ खास मेहमान जुड़ चुके हैं। सबसे पहले एक एक करके मैं परिचय करवा दूं सभी का। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रवक्ता सुरेश गर्ग साहब हैं। साथ ही हमारे साथ में डॉक्टर प्रदीप चतुर्वेदी हैं, कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता। हमारे साथ डॉक्टर मिथिलेश जैमिनी जुड़ चुके हैं वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर। डॉक्टर रमेश जोशी हमारे साथ हैं, सीनियर फिजिशियन। और साथ ही डॉक्टर लोकेंद्र शर्मा हमारे साथ हैं, सीनियर प्रोफेसर फार्माकोलॉजी। आप सबका बहुत स्वागत है, सबका अभिनंदन है। सबसे पहले डॉक्टर लोकेश शर्मा जी, आपसे शुरुआत करूंगा कि आखिरकार ये वाकई क्या कफ सिरप जो है वो सुरक्षित नहीं है, छोटों से लेकर के बड़ों तक पे, और इसी वजह से राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, तमाम जगहों पर इस तरह की घटनाएं सामने आई है कि इसको लेने के बाद में बच्चों की तबीयत भी खराब हुई, मौतें भी हुई है, बड़ों की भी तबीयत खराब हुई है। सर, सबसे पहले तो मैं आपको ये जानकारी देना चाहूंगा कि कफ सिरप जो है जनरली, पहली बात तो बच्चों में बैन है ये डेक्सामेथासोन कफ सिरप जी। उसके बाद इसके अंदर जो डाई इथाइलिन ग्लाइकोल जो कंटेंट मिला हुआ है, वो कंटेंट जो है वो इंडस्ट्रियल केमिकल है। वो पेंट में या मोबाइल ऑयल में इनमें मिक्स होता है, ठीक है। वो किसी भी कंडीशन में कफ सिरप में मिलाया नहीं जाता। तीसरी चीज इंपॉर्टेंट ये कि अपन लोग जो है, बड़े हों या बच्चे हों, बच्चों को कफ सिरप दे देते हैं बिना डॉक्टर की सलाह के। जनरली जो है कफ सिरप का महत्व नहीं है। ये डेक्सामेथासोन कफ सिरप जो है, ये जो है खांसी को, सूखी खांसी में काम आता है। वो भी एक सीरियस कंडीशन या हिमोपेटाइटिस हो रहा है या कुछ और कंडीशन, उनमें काम आता है। इसकी जगह दूसरे सब्स्टिट्यूट यूज किए जाते हैं, जैसे ब्रोंकोडायलेटर हो गया, नेबुलाइजर्स काम में लिए जाना ज्यादा बेटर है। या ऐसे कफ सिरप, ये डाइथाइलिन ग्लाइकोल जो है 0.1% भी नहीं होना चाहिए, मतलब 0 होना चाहिए परसेंटेज। डाइथाइलिन ग्लाइकोल जो केमिकल जो मिला है, जो कई स्टेट्स में सुनने में आ रहा है, ये मिलने का कारण ये हो सकता है कि या तो ये गलती से मिल गया हो कुछ अमाउंट इसमें, या फिर ये सस्ता होने की वजह से इसको कई बार सॉल्वेंट मिला देते हैं। ये कफ सिरप में किसी भी तरह से होना नहीं चाहिए। ठीक। और इम्पोर्टेंट बात ये है कि ये जो इस तरह के कफ सिरप है, जनरली डॉक्टर्स की सलाह पे लेते हैं, तो डॉक्टर जनरली इस तरह के कफ सिरप को अवॉइड करते हैं। ड्राई कफ ज्यादातर ब्रोंकोडायलेटर या एक्सपेक्टोरेंट्स काम में लिए जाते हैं या नेबुलाइजर्स काम में लिए जाते हैं खांसी में। और खांसी के जो ज्यादातर इन्फेक्शन होते हैं वायरल होते हैं, जनरली सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, अपने आप धीरे धीरे ठीक हो जाते हैं। इसलिए ये सबको जानकारी होना जरूरी। और किसी भी सब सिरप से जरा सा भी साइड इफेक्ट हो तो आपको, देश में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का नेशनल फार्माकोविजिलेंस प्रोग्राम चल रहा है,
उसमें रिपोर्ट करना जरूरी है। इसकी जानकारी हर आदमी को, हर चिकित्सक को, हर मेडिकल स्टूडेंट्स को, हर आदमी को होना जरूरी है कि किसी भी कफ सिरप या किसी भी दवा से जरा सा भी साइड इफेक्ट हो तो वो रिपोर्ट करे। अर्लीस्ट रिपोर्टिंग होगी तो इस तरह की मौतें और ज्यादा दुष्प्रभाव और ज्यादा लोगों में दुष्प्रभाव देखने को नहीं मिलेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट। लेकिन डॉक्टर साहब, आप जो बता रहे हैं बड़ा चौंकाने वाली बात है। कह रहे हैं कि इतने खतरनाक कंटेंट गलती से मिल गए होंगे, या ये दवाई में पॉसिबल हो सकता है क्या? और ये दवाई इतनी जहर बन रही है तो फिर ये बैन क्यों नहीं की गई समय पर? इसको रोक क्यों नहीं दिया गया? ये आप कह रहे हैं कि बच्चों को 2 साल से कम उम्र के बच्चों को ये गाइडलाइन है, लेकिन फिर भी डॉक्टर्स क्यों दे रहे हैं सर? 4 से 6 साल के बच्चों को नहीं दिया जाता। बच्चों को, ज्यादातर लोगों को की आदत ये होती है कि बड़ों की जो दवाइयाँ होती है जनरली वो हम छोटे बच्चों को दे देते हैं, तो ये पॉसिबल नहीं होता। ज्यादातर कफ सिरप जो है ओवर द काउंटर अवेलेबल है। ओटीसी ड्रग्स में कैटेगरी में आते हैं, ओवर द काउंटर ड्रग्स अवेलेबल है। तो ओवर द काउंटर अवेलेबल होने की वजह से ये क्या बिना डॉक्टर की सलाह के हर आदमी ले लेता है। बचपन में हम लोगों ने भी कफ सिरप खांसी हुई और पी लिया। तो ये जो कफ सिरप जो है, और उसमें भी ये जो केमिकल जो पाया गया है वो किसी भी कंडीशन में इतनी ज्यादा मात्रा में अगर होगा तो उसके साइड इफेक्ट होंगे, किडनी डैमेज हो जाएगी, ये हो जाएगी। तो ये बिल्कुल गलत। जी डॉक्टर साहब, आप ये करें, ये डेक्स्ट्रोमेथोर्पन सिरप जो है वो बच्चों में नहीं दी जानी चाहिए, नहीं दी जाती। फिर हमारे राजस्थान के डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शंस क्यों कर रहे हैं, बच्चों को क्यों दी जा रही हैं? और नहीं, ऐसा हो नहीं सकता। लिखा होगा प्रिस्क्रिप्शन, ऐसा पॉसिबल नहीं है। अगर लिखा है उन्होंने प्रिस्क्रिप्शन तो वो एक एक्सट्रीम कंडीशन में दिया जाता है, लेकिन उसमें भी फिर गलत केमिकल मिक्स है ना। मेन प्रॉब्लम ये डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन तो इफेक्टिव है वो जी, और ये कारगर है, फिर भी ये बैन है 4 साल से कम। तो आप एक छोटा सा जानकारी और चाहूंगा सर। सॉल्वेंट मिला दिया, जैसे मान लो अपन इसमें गलत सॉल्वेंट मिला हुआ है डाइथाइल ग्लाइकोल, जो कि इंडस्ट्री में काम आने वाला है, जो कि पेंट इंडस्ट्री में या मोबाइल इंडस्ट्री या मोबाइल ऑयल इंडस्ट्री में काम आने वाली चीज है। वो गलती से मिला है, जान से मिला है, लो कॉस्ट वाली वजह से मिला है, ये सब जांच कर। लेकिन क्या इस सिरप में ये आया है सर? हाँ आया, डेफिनेटली 48% आया है, जो तमिलनाडु में प्रूव हुआ है या कुछ जगह प्रूव हुआ है, तो डेफिनेटली गलती तो है इसमें। तो दवा इंडस्ट्री की में इस तरह से ये कौन सा कंटेंट आप बता रहे हैं सर? जो डाइथाइलिन ग्लाइकोल। अच्छा, डाइइथाइलिन ग्लाइकोन। ये कंटेंट अगर मिला हुआ है तो ये हमेशा, जैसे हनी है या दूसरे कंटेंट है या अमोनियम क्लोराइड, ऐसी दूसरे कंटेंट जो बिल्कुल फ्रेंडली है या ग्लिसरॉल, वो मिलाया जाता है। ये कंटेंट जनरली इंडस्ट्रियल केमिकल है, ये मिक्स हो रहा है, तो इसका मतलब ये तो चाहे बड़े हों चाहे छोटे हों, ये तो सबकी किडनी डैमेज करेगा, ये तो सबके ही नुकसान करेगा। ठीक है सर, ये बड़े छोटे के तो है ही, ये केमिकल सबको नुकसान करेगा। और मैं राजस्थान वाली वापस राजस्थान वाली बात पर भी आऊंगा सर। क्या राजस्थान में जो खांसी की दवाई जिसे लेकर के लगातार आरोप भी लग रहे हैं वो सुरक्षित है कि नहीं, उस पर भी बात करूंगा, लेकिन पहले मैं बाकी के मेहमानों से रिपोर्ट में तो कहीं कंटेंट ये है ही नहीं। ये कंटेंट इवन वर्ल्ड में कहीं पे भी 0.1% भी अगर ये मिल गया कंटेंट किसी भी दवा में, तो वर्ल्ड में WHO ने वार्निंग दे रखी है, बैन हो चुकी है, बहुत सारी कंट्रीज में बैन हो चुका है ये सिर्फ। उसकी वजह यही है कि इसका जो सॉल्वेंट है वो गलत है, सॉल्वेंट गलत मिला गया। जैमिनी साहब, ठीक है सर मैं आ रहा हूँ वापस में। जैमिनी साहब, एक टिप्पणी में सबके ले लो। जैमिनी साहब क्या कहेंगे? एक तरफ चिकित्सा मंत्री जी हैं जो ये कह रहे हैं बार बार कि हमारे यहाँ पर जो खांसी की दवाई है वो बिल्कुल ठीक है, एक भी प्रिस्क्रिप्शन नहीं किया गया, ना ही खांसी की दवाई से किसी बच्चे की मौत हुई है। देखिए, चिकित्सा मंत्री जी खिमसर साहब जो कह रहे हैं उनको तो पता है कि नींद घर में कोई जगह नहीं पाया और SMS के ट्रॉमा वार्ड में इतना बड़ा हादसा हो गया, इसलिए उनके लिए मैं कुछ टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा। वो राजा महाराजा है, राजा महाराजा पोट जाए तो उठते नहीं है, उनके बारे में कोई टिप्पणी नहीं कर पाऊंगा। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि जो कफ सिरप के मामले में 3 साल में पूरे वर्ल्ड में 800 बच्चे एक्सपायर हो चुके हैं कथित कफ सिरप के बाद। तो इस मुद्दे पे पूरे वर्ल्ड में एक तरीके से रिसर्च की रिक्वायरमेंट है। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज है जो मदन राठौड़ जी ने कहा कि आपकी क्या मजबूरी है, ऐसी क्या मजबूरी है कि आप जहर पिला रहे हो। आप कह रहे हो चिकित्सा विभाग उन्होंने खरीदा था, अरे तो आप बंद कर देते, आपको 20-22 महीने हो गए ना, आपको पता था उन्होंने गलत किया, तो जान से ज्यादा माल प्यारा है क्या? अगर खरीदारी का सौदा कांग्रेस करके चले गई थी, गलत सौदा प्रसादी लाल मीणा करके चले गए थे, रघु शर्मा करके चले गए थे, तो आपके गजेंद्र सिंह खिमसर जी तो महलों से निकलकर, गढ़ से निकलकर ये फैसला करते कि हम राजस्थान के किसी आदमी की जान पर जोखिम नहीं आने देंगे। अगर उसमें कोई कंटेंट गलत है तो जांच कराते हैं। 20-22 महीने से
ये राठौड़ साहब, मदन राठौड़ जी उन पर आरोप लगा रहे हैं। अरे 22 महीने बाद कोई आरोप ठहरते हैं क्या? आप 22 महीने से अगर कोई कंपनी जहर मिला रही थी, आपको पता था, आपके पास सारे एविडेंस थे ना। सरकार के पास एक एक रिपोर्ट होती है कि इस कंपनी को कब बैन किया गया। तो फिर आपका चिकित्सा विभाग क्या सो रही थी? क्या गायत्री राठौड़ जी क्या कर रही थी? आपके माननीय मंत्री जी क्या कर रहे थे? ये तमाम चीजें हैं। और मुझे लगता है कि चिकित्सा मंत्री जी को तो कोई टूरिज्म जैसा कोई मोस्ट शौक का डिपार्टमेंट होना चाहिए। ये गरीब आदमी का डिपार्टमेंट क्यों दे दिया? ये आपको पता होगा, पिछली सरकार में भी कोई भी सीएम रहा हो, बार बार अशोक गहलोत आते थे। वो इसीलिए आते थे कि एसएमएस की व्यवस्था सुधरे। कोई मंत्री आता है, कुछ भी आता है, उसका रीजन यही था क्योंकि एसएमएस एक बहुत बड़ा अस्पताल है। और हमने देख लिया हादसा हो गया। यही हाल दवा खरीद में। और आज मदन राठौड़ जी कह रहे हैं कि साहब वो खरीद के गए थे। अरे वो तो आग लगा गए। आपको वोट इसलिए तो दिया कि उन्होंने व्यवहारिक बात है क्या कि 2 साल पहले कांग्रेस ने दवा खरीदी थी और वो खराब थी और जहर हम दे रहे हैं? ये कोई व्यवहारिक बात आपको लगती है? और हम उसको बेच रहे हैं। ये तो गजब हो गया। ये कोई व्यवहारिक बात है कि आप ये अजय, आप देखिए मदन राठौड़ जी का बयान जी, कैसा गजब बयान दिया है। मैं देख रहा था सर, और ये दुर्भाग्यपूर्ण है हम सब के लिए जैमिनी साहब। लेकिन क्या करें, व्यवस्था ही कुछ ऐसी हो गई है लगता है। गर्ग साहब मैं आपके पास आऊं उससे पहले मैं दर्शकों को बता दूं कि डॉक्टर रमेश जोशी साहब हमारे साथ जुड़ चुके हैं, सीनियर फिजिशियन हैं। जोशी साहब बहुत स्वागत है, अभिनंदन है आपका न्यूज़ 18 राजस्थान पर। मैं आ रहा हूं सर आपके पास में, थोड़ा सा मैं एक टिप्पणी ले लूं गर्ग साहब की। जी बोले गर्ग साहब, ऐसी क्या मजबूरी आ गई? जैमिनी जी पूछ रहे हैं कि कांग्रेस वाले जहर खरीद के गए थे और आप उस जहर को बेच रहे हो और जहर को गरीबों को दे रहे हो। जैमिनी जी सरासर झूठ बोल रहे हैं। कौन? जैमिनी जी सरासर झूठ बोल रहे हैं कि साहब 2 साल पुरानी दवाई, 2 साल पुरानी दवाई अभी सप्लाई होगी। 2 साल पुरानी नहीं, 2 साल पुराना सौदा। अरे सुनिए ना, आप क्या बोल रहे हैं जो मदन राठौड़ जी ने बोला है कि उनका सौदा हम कैंसिल नहीं कर पाए। मदन राठौड़ जी ने उपकरणों के बारे में बात करी है, ऑक्सीजन। मदन राठौड़ जी ने उपकरण क्या बोला है? आज की बात करो। उपकरण के बारे में बात की है, सिरप के बारे में बात की है ना, जो सिरप का सौदा हो गया था। जो सिरप राजस्थान में सप्लाई होती है उसकी 1,66,000 सिरप जून और जुलाई के अंदर सप्लाई हुई है। 28 सितंबर के पहले कोई घटना घटित नहीं हुई है। मैं आपको क्लियर कर देता हूं ये चीज। 28 सितंबर 2025 के पहले कोई घटना घटित नहीं हुई है। और खुद हमारे चिकित्सा मंत्री जी ने खुद ने कहा है कि इस दवाई के अंदर नहीं है, फिर भी हमने उस कंपनी को बैन कर दिया है। इसके बावजूद भी हमने ड्रग कंट्रोलर को सस्पेंड कर दिया है। हम कहीं पे भी कोताही बरतने वाली बात नहीं है। मदन राठौड़ जी का यह कहना था कि चिकित्सा मंत्री जी तो कह रहे थे कि ड्रग कंट्रोलर को सस्पेंड इस मामले में नहीं किया। आप कह रहे हैं इसी मामले में हमने बावजूद कर दिया। मैं ये कह रहा हूं, देखिए आप सुनो तो सही। तो अब ये 6 अक्टूबर 2022 की है। घटिया उपकरण, ऑक्सीजन होल्डर भी नहीं, रिपोर्ट में लिखा सब कुछ सही। ये देखिए 2 करोड़ का टेंडर 18 करोड़ में 13 फरवरी 2022, उसके बारे में हमारे मदन राठौड़ जी बोल रहे थे। वो ठीक है, तो मदन राठौड़ जी उसके बारे में बोल रहे थे, तो आपने 2 साल के अंदर ये कोई घटिया उपकरण में क्या कार्रवाई की, फिर ये बता दीजिए। क्योंकि 2018 से 2023 तक अशोक गहलोत जी ने खुद ने एक्सेप्ट किया कि मेरी सरकार वेंटिलेटर पे थी, मुझे सरकार बचाना जरूरी था। उन्होंने क्या एक्सेप्ट किया? छोड़ दीजिए, जनता ने उनको उनका सबक सिखा दिया ना। खुद अशोक गहलोत जी ने एक्सेप्ट किया था, जब शिक्षकों के तबादलों के बारे में एक्सेप्ट किया था, जब ठेकेदार। आज वही अशोक गहलोत जी कह रहे हैं कि सरकार में कोई भी काम बिना पैसे के नहीं हो रहा है। यही कह रहा हूं, तो अशोक गहलोत जी को खुद ने बोला, यही तो बात है ना। अशोक गहलोत जी ने खुद ने एक्सेप्ट किया था। हम कह रहे हैं कि हमारे शासनकाल में इस तरह का कोई भ्रष्टाचार नहीं हुआ। जो सिरप है उस पर हमने बैन लगाया है, जो सिरप है उसमें बैन लगा दिया, केएन्स कंपनी पे बैन लगा दिया, उसकी जितनी भी दवाई है उन पे बैन लगा दिया। उनमें हाँ हमारी कमेटी बिठाई है साहब, हमने कमेटी बिठाई है। आप कांग्रेस के प्रवक्ता बनने की कोशिश नहीं करें, कांग्रेस के प्रवक्ता बनने की कोशिश नहीं करें। यहाँ बैठ के ज्यादा कांग्रेस के प्रवक्ता बनने की कोशिश नहीं कर रहे, ज्यादा कोशिश नहीं करे कांग्रेस के प्रवक्ता बनने की। मैं बता रहा हूँ 2018 से 23 तक किस तरह का भ्रष्टाचार हुआ था। आपने देखा होगा अब तो ये हाल हो गया है कि पत्रकारों को ये समस्या हो गई है कि भाई वो अगर सच बोल दें तो कांग्रेस के खिलाफ सच बोल दें तो कांग्रेस कहें ये बीजेपी का एजेंट है, बीजेपी के खिलाफ सच बोल दें तो आप कह रहे कांग्रेस के प्रवक्ता बन गए। अब बताइए
बात ही मदन राठौर जी ने क्या बोली और इन्होंने कहां जाके बता दी। कांग्रेस के प्रवक्ता के रूप में बातें कर रहे हैं यहाँ पे बैठ के। कौन कांग्रेस के प्रवक्ता के रूप में बातें कर रहे हैं यहाँ पे? मदन राठौर जी ने ये बोला है कि जो इंस्ट्रूमेंट लगे उसमें, अरे भाई हाँ मैंने भी सुना है, मेरे पास भी उन्होंने ये बोला है एक बार मदन राठौर जी की बयान सुनवा, मैं बयान सुनवाऊं। अरे तो भैया जो सामग्री को चला, एक बार मदन राठौर जी ने क्या बोला वो सुन लें। जो टाइम लगेगा ना उसके बारे में बात हुई है, उसके बारे में बात हुई है। और दवाई पे हम बैन लगा दिया हमने 19 पे, मदन राठौर जी का बयान लगा दिया है। बच्चे धरती छोड़ के चले गए, काल कलवित हो गए, 5 बच्चों की मां की कोख हमारी जिम्मेदारी है। मुख्यमंत्री जी रात को 2:30 बजे चले गए थे। मुख्यमंत्री जी भैया रात को 2:30 बजे चले गए थे। ठीक है, पे टोटल 22 बच्चे थे, उसमें से 16 ठीक है बच्चों को बचाया हमने। सर गर्ग साहब संवेदनशील सरकार है ये। ठीक है गर्ग साहब, राजस्थान में भी देखिए बच्चों की मौत काफी ज्यादा जो है वो लगातार आरोप लग रहे हैं। मध्य प्रदेश में आप ही की सरकार है, 17 लोगों की मौत हो गई सर, 17 बच्चे। कैसे हम जवाब देंगे खुद को? इस बार बिल्कुल बैन इसके बाद वहां पर भी कांग्रेस ने कुछ गलत खरीदा था, वहां पे डॉक्टर को गिरफ्तार किया। वहां पे देखिए मध्य प्रदेश के अंदर, उत्तर प्रदेश में मध्य प्रदेश में डॉक्टर गिरफ्तार हुआ है। उत्तर प्रदेश में तो बैन लगा दिया, वहां पे तो घटना घटी होने से पहले ही बैन लगा दिया। उत्तर नहीं, वहां पर भी कांग्रेस खरीद के गई थी क्या? और सेंट्रल गवर्नमेंट बिल्कुल निरंतर उस पर, हेमंत भाई सेंट्रल गवर्नमेंट निरंतर उस पर निगरानी रख रही है। कैसे बयान गर्ग साहब, आप जस्टिफाई कैसे करेंगे? बैन लगा दिया पूरे हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तान पे बैन। राठौर साहब मदन जी के बयान को कैसे जस्टिफाई करेंगे? मध्य प्रदेश में भी क्या कांग्रेस घटिया सामग्री खरीद के देके गई थी क्या आपको? राजस्थान में खरीद के देके गई, चलिए मान लीजिए आपकी मध्य प्रदेश में घटिया सामग्री की तो बात ही नहीं है। नहीं, मध्य प्रदेश में आप तस्वीरें देखिए, अभी कुछ दिन पहले आईसीयू के अंदर बच्चों को काट दिया चूहों ने, क्या हालत हो रही है। और जो अगर वहां पे अगर गलत सप्लाई है तो उसको सजा मिल रही है निश्चित रूप से, किसी को नहीं। चलिए मैं आता हूं कांग्रेस के प्रवक्ता हैं प्रदीप चतुर्वेदी जी। प्रदीप जी, आप पर आरोप है, मदन राठौर ने कहा कि कांग्रेस के शासन में घटिया सामग्री जो है खरीदी गई थी, मजबूरी में बीजेपी की सरकार को इसका उपयोग करना पड़ रहा है। इतना मजबूर करके चले गए आप सरकार को, बताइए। मुझे तो हंसी आ रही है हेमंत जी। हाँ, आज भाजपा के प्रवक्ता जेमिनी जी को कांग्रेस प्रवक्ता उतार रहे हैं, इसलिए मेरा तो वजन ही हल्का कर दिया है। इसलिए मुझे कुछ कहने की जरूरत ही नहीं। जो कुछ अभी मित्र जेमिनी जी ने कहा, और जहां तक मदन राठौर जी की स्टेटमेंट की बात है, उन्होंने कहा है कि साहब कांग्रेस ने खरीदी। इनको पता होना चाहिए कि मेडिकल डिपार्टमेंट में कोई दवाई 6 महीने ज्यादा के लिए नहीं खरीदी जाती। 6 महीने का एडवांस स्टॉक खरीदा जाता है, साल 2 साल दवाई नहीं खरीदी जाती है। 6 महीने का स्टॉक एडवांस रखने का प्रोविजन है सरकार में, श्रीमान जी। और जिस तरह की बातें आप कर रहे हैं ना, आप प्रदेश के प्रवक्ता है, राष्ट्रीय प्रवक्ता है, भगवान जाने। आप मध्य प्रदेश का भी ठेका ले रहे हैं, आप राजस्थान की बात तो करते ही नहीं। राजस्थान की बात करते हैं, आप कांग्रेस की बात करते हैं। हमें तो आप देखकर सुनकर ताज्जुब होता है कि आप भाजपा के प्रवक्ता है कांग्रेस के। आपसे भाजपा का सवाल करते हैं, आप कांग्रेस की बात करने लगते हैं। तो सवाल यह है कि अपनी पार्टी में कुछ पढ़ाई लिखाई करिए, उनके कर्मों पर आप ध्यान दीजिए। कांग्रेस ने क्या किया, कांग्रेस ने गलत किया, तो कांग्रेस सत्ता से बाहर है। लेकिन आप अपनी पार्टी के बारे में कुछ जानकारी तो रखो। आप कांग्रेस गाली देने लगते हो, वो भी मदन राठौर जी कर रहे हैं। दोनों एक जैसे हो आप, आपको जानकारी नहीं है। आपका जो एसएमएस अस्पताल का अधीक्षक है भाटी, वो कह रहा है कि हमने शिफ्ट करने में लोगों की मौत हुई है, जलने से मौत नहीं हुई। ये किस तरह के आंकड़े दे रहे हैं आप? उनको बचाने का प्रयास कर रहे हैं। आपने उनको पद से हटाया है, उनको सस्पेंड नहीं किया, उनको मुअत्तल नहीं किया, उनका सिर्फ आपने स्थान बदली किया है। तो क्या सरकार को बचाने की कोशिश कर रही है? जितनी भी घटनाएं सरकार के लेवल पे हो रही है, उसमें कार्रवाई करने के बजाय उन अधिकारियों को स्थानांतरित किया जा रहा है और कार्रवाई नहीं हो रही है। आपने कहा कि हमने बैन लगा दिया, सवाल बैन का नहीं है। उन दवाइयों को पकड़ा गया, वो दवाइयां डॉक्टर्स की सैंपल थी, उन डॉक्टर से सैंपल बेचे हैं मरीजों को। दवाओं में घोटाले के आरोप लगे थे, मरीजों को सैंपल बेचे हैं। वो सैंपल मार्केट में नहीं थे, सैंपल जो डॉक्टर को दिए जाते हैं उनको बेचा गया है और उनसे मौत होने का प्रमाण सामने आया है। तो सवाल यह है कि अगर डॉक्टर्स को सैंपल लेकर के उन्होंने मरीजों को दिया तो क्या उन डॉक्टर्स को आइडेंटिफाई किया गया? जवाब देना गर्ग साहब, बोलिए। मैं हेमंत भाई ये कहना चाह रहा हूं कि 2018 से 2023 तक का तो मैंने आपको बता दिया कि किस तरीके से भ्रष्टाचार हुआ था। हर चीज के अंदर भ्रष्टाचार, कोरोना तो काल के बैठे क्यों, कार्रवाई करो ना उस पर। झूठ क्यों बोल रहे हो आप? जब भ्रष्टाचार तो सब आप जांच करो ना, आप जांच करो, भ्रष्टाचार की जांच करो। महेश जोशी जी जेल के अंदर है, पीएसओ
जांच करो। चिकित्सा विभाग में कौन पकड़ा गया? कार्रवाई कर रहे हैं साहब। अब देखिए आरोप लगा रहे हैं चिकित्सा विभाग में और कार्रवाई का उदाहरण दे रहे हैं न्याय विभाग में। लोगों को कैसे चलेगा सर? काम निरंतर कार्रवाई कर रहे हैं, निरंतर कार्रवाई कर रहे हैं गर्ग साहब। तुम्हें राज करना नहीं आ रहा, तुम्हें राज करना नहीं आ रहा, तुम्हें राज करना नहीं आता। प्रवक्ता मध्य प्रदेश की बात कर रहा है, तो देश की बात कर रहा है, हमने प्रदेश की जानकारी है नहीं और राज की बात कर रहा है। नुकसानदायक दवाई थी सब पे बैन लगा दिया हमने। नहीं, चिकित्सा मंत्री जी तो कह रहे हैं कि नुकसानदायक है नहीं। उसको जांच करके उसको पकड़ाओ, बैन लगाने से काम नहीं होगा। मैं ये रोकना चाह रहा हूं। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष मदन राठौड़ जी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। राठौड़ साहब, बहुत स्वागत है न्यूज 18 राजस्थान पर आपका। जी नमस्कार नमस्कार। कैसे हैं आप? आपने आज कहा कि कांग्रेस के शासन में घटिया सामग्री खरीदी गई, राठौड़ साहब। हाँ और आप बिल्कुल कही और मैंने। बीजेपी की सरकार में मजबूरी में उसका उपयोग कर रहे हैं, ऐसी क्या मजबूरी सर? देखिए मैं आपको बताऊं जी, 11 दिसंबर 2021 का एक खबर आई थी, अस्पताल है या कब्रगाह। जी, पिछले साल दिसंबर में भी 48 घंटे में 10 नवजातों ने दम तोड़ा था। ये हेडलाइंस है भास्कर की। हाँ, मैं तारीख बता रहा हूँ, 11 दिसंबर 2021। हाँ मैं देख रहा हूँ। कोटा जेके लोन में 8 घंटे में 9 नवजातों की मौत। हाँ, परिजन बोले हम गिड़गिड़ाते रहे और नाइट ड्यूटी स्टाफ सोता रहा। ये खबर मेरे हाथ में है। जी, दूसरा मैं आपको बताऊं, यही नहीं, 18/5/2022 जयपुर पत्रिका स्वास्थ्य की है। हे भगवान, आईसीयू में लकवाग्रस्त महिला की पलक कुतर गए चूहे, ये जानलेवा लापरवाही। जी, कोटा के एमबीएस अस्पताल के सामने आई झकझोरने वाली घटना। हाँ, ये आपके इसकी पत्रिका की खबर है जी, 18/5/2022 की। यही नहीं, मैं आपको फिर बताना चाहूंगा, 4 अक्टूबर 2022 वो है आपके जयपुर का खबर है जी, जिसमें जिलों में जानलेवा आईसीयू पार्ट 1 जी, मरीज रेफर न हो, ये मंशा है। और ठीक बात है। 33 जिलों में आईसीयू ताकि मरीजों की वही फंगस वाले कमरे, टपकता पानी, संक्रमण। ये अखबार की खबर मेरे हाथ में है सर। यही नहीं, और मैं आपको बताता हूँ, घटिया उपकरण, ऑक्सीजन होल्डर, ये योगेश सिंह सिसोदिया की खबर। ठीक है मदन जी, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, घटिया उपकरण जी, ऑक्सीजन होल्डर भी नहीं, रिपोर्ट में लिखा सब सही। हाँ, ये मदन जी ये खबर मैंने पढ़ी है राठौड़ साहब, है ना। हाँ, तो फिर जब ये खबरें जब आ रही है, ये कांग्रेस वाले किस आधार पर बोल रहे हैं, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। तो अरे भाई, ये जनता सवाल ये कर रही है राठौड़ साहब, आप तो बहुत वरिष्ठ हैं और राजनीति में बहुत सक्रिय हैं, आम जनता से भी आप जुड़े हुए रहते हैं। जनता आपसे पूछ रही है राठौड़ साहब कि 2 साल में आपने फिर क्या किया? इन कतरनों को लेकर के बैठे रहे, कोई कार्रवाई करके किसी को अरेस्ट करते? हमने सुधार, देखिए हमने नए उपकरण दिए, नई मशीनें दी, नए ऐसे। अध्यक्ष जी, एक मिनट, सरकार मैं आपको बताऊं, सारी विस्तार किया, नया देखिए आईसीयू निर्माण करवाए, नए इलाके हमने एक्वायर करके वहां विस्तार किया। एक मिनट सुन तो लीजिए प्रदीप जी, अध्यक्ष जी बोल रहे हैं, मदन जी सुने इनकी बात, अखबार पढ़ के सुना रहे हैं, वो बोल रहे हैं, दोनों में से कौन बोल रहा है? सरकार के आंकड़े भी इनको नहीं मिल रहे हैं। अरे भाई, आप बीच में बोलोगे तो कैसे चलेगा? क्या बात करेंगे? प्रदीप जी एक बार सुन लीजिए, मदन जी की बात सुन लीजिए, फिर आप बोलना। सुनो 3 साल पुराने अखबार सुनो इनसे, इनको बोलिए इनकी सरकार के आंकड़े इनके पास क्यों नहीं है? इनकी सरकार क्या इनको आंकड़े नहीं दे रही है? इनकी इतनी कमजोरी स्थिति है कि इनकी सरकार तब तो बात नहीं दे रही है। आपने पहले व्यक्ति की बात मदन जी बोलो तो समझ में आता है। मदन जी, मैंने उनको कह दिया है कि आपकी बात आपने जो कहा है, लेकिन उनका एक सवाल है जी। वो सवाल ये है कि आप ये कतरने काट करके 2 साल तक क्यों बैठे रहे, कोई कार्रवाई क्यों नहीं की? नहीं, कतरने काटने की बात नहीं है, हमने सुधार किया है और इतना सुधार किया है कि अब हम देखिए मरीज को तत्काल इलाज कर रहे हैं।
हमने दवाओं में सुधार किया है, दवाओं पर से हमने जीएसटी हटा दिया है, ठीक बात है जीवन रक्षक दवाएं निःशुल्क मिल रही है, हमने जी। ऐसे कीमतें नहीं बढ़ाई है जैसे इन लोगों ने बढ़ाई थी, हमने उनको सस्ता किया है, हमने उपलब्ध करवाया। जी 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 आपने ये जो काम बताए हैं इसको दरकिनार नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आज आपको 2025 की कुछ हेडलाइन बताना चाहता हूं। बताएं। हाँ, आज अखबार में छापा, एसएमएस ट्रोमा सेंटर में आग, मृतकों की संख्या 8 हुई, घटना के 18 घंटे बाद पहुंचे चिकित्सा मंत्री। यह भी छापा कि शर्मनाक, मरीज गंभीर, आग से नहीं शिफ्ट करने के दौरान मौतें हुई, अधीक्षक ने कहा, गैर जिम्मेदाराना। यह भी छापा कि आईसीयू में धुआं भरते ही स्टाफ मरीजों को छोड़ भागा। यह भी छापा कि एसएमएस ट्रोमा अधीक्षक हटाए सख्ती। अब आप कुछ और हेडलाइन में आपकी शान में पेश करना चाहता हूं सर, एक मिनट। बोलिए। उदयपुर, फायर फाइटिंग सिस्टम खराब, एक्सटिंग्विशर भी खाली, ये आपकी सरकार में। जोधपुर, एसएन मेडिकल कॉलेज में खस्ता हाल में मिली बिजली वायरिंग। और कोटा, धुआं होने पर भी फायर अलार्म नहीं बजते, वायरिंग लूज। और आप चाहें तो बीकानेर से भी मैं आपकी शान में कुछ पढ़ना चाहता हूं। मेरा सुनोगे या अखबार में छापा है सर? जी, मैं सुनाऊं आपको? हाँ जी सर। अब देखिए, ये जो आप बता रहे हैं, ये इंफ्रास्ट्रक्चर कांग्रेस के राज में लगे थे, जो लीकेज हो रहे हैं और जो आज फेल साबित हुए। हमने जो लगाए वो मैं आपको बताना चाहता हूँ, हमने जो लगाए वो एकदम व्यवस्थित है, सही तरीके से लगाए, अच्छे लगाए, बिना कमीशन खोरी के हमने काम किया। इन लोगों ने कमीशन खोरी करके, लेकिन गहलोत जी तो आज टोंक में कह रहे थे कि सरकार में बिना पैसे दिए कोई काम नहीं होता है। नहीं, गहलोत साहब कहते रहेंगे। आपने अभी मेरे से पूछा कि चिकित्सा मंत्री देरी से आए। मैं एक बात बताऊं, इन लोगों की आप बताए थे तो मैं जवाब तो दे दूं ना आपको। तो मैंने आपको भी अखबार जवाब ले बताया कि पीबीएम से लगा करके कोटा और बाकी तमाम बड़े अस्पतालों के हाल क्या हैं आज। नहीं, देखिए, इतना बड़ा चैनल है आपका, मेरा जवाब तो लेना ही चाहिए। हाँ बिल्कुल सर, ताकि आप जानो, आपकी मर्जी है, नहीं लो तो मत लो। नहीं सर, आपने जब मुझे कहा है तो मैं जवाब देना चाहूंगा। बिल्कुल दीजिए। चिकित्सा मंत्री जी की माता जी का कुछ दिन पहले देहांत हुआ था, वो खीमसर में थे। जो ही घटना की जानकारी मिली, वो व्यक्ति तुरंत भाग करके आया। खीमसर से यहाँ आने में भाई साहब फ्लाइट नहीं है, उसको कार से ही आना पड़ता है। जो टाइम लगता है वो इंसानियत इन लोगों में नहीं है। इन कांग्रेस के लोगों की इंसानियत मर चुकी है। और फिर उनको रात को बताया भी नहीं था, सुबह किसी ने बताया, तब चिकित्सा मंत्री जी को पता चला कि भाई साहब, जब रात को मुख्यमंत्री टाइम पे पहुंच जाए, बिल्कुल सर, भाग करके सारी व्यवस्था संभाल ले, इनको चिकित्सा मंत्री की बात ध्यान में आ रही है। मुख्यमंत्री जी रात को पहुंचे, उसके लिए धन्यवाद देना मुंह से निकलता नहीं है। ये तो धन्यवाद देना चाहिए प्रदीप जी, मुख्यमंत्री जी रात में पहुंचे और धन्यवाद देना चाहिए। अलग बात है चिकित्सा मंत्री जी को रात में किसी ने बताया। मैं एक बात आपसे और बताऊं, हम लोगों ने व्यवस्था संभाली, और एक बात इनको ये नहीं समझ में आता कि आईसीयू में कैसे मरीज थे, उनको ऑक्सीजन पाइपलाइन से दी जा रही है। और ऑक्सीजन से, एक मिनट मेरी बात सुनो। ऑक्सीजन पाइपलाइन से दी जा रही है। जो मास्क लगा हुआ है, आईसीयू में भर्ती है, वेंटिलेटर पर है, उसको हटाते ही तो उसका दम नहीं खत्म हो जाएगा। सही बात है। ये समझ क्यों नहीं रहे इस बात को? अरे उस मरीज को कैसे उठाया जाएगा, ये तो सोचो तो सही। ये तो अनजान है, नादान सर। लेकिन हमें आपसे उम्मीद है कि आपकी सरकार में कुछ अच्छा हो जाए। जो व्यक्ति परिस्थिति पर समझता था, उस पर गुजरती है, वो पता है सही बात है कैसे होता है। हाथ पैर फूल जाते हैं कि मदन जी, आप हमारे साथ जुड़े, शुक्रिया। और आपने अपनी बात रखी है। और हमारे साथ में रमेश जोशी साहब, एक छोटी सी टिप्पणी में माफी चाहता हूं, आपसे नहीं ले पाए, लेकिन फिर भी कि ये आखिरकार स्थितियां क्यों बन रही है? क्या एक सिर्फ जो है कुछ समय बाद पड़े भी खराब हो जाती है? क्योंकि जैसा अभी बीजेपी के प्रवक्ता गर्ग साहब ने कहा कि पहले 28 सितंबर 2025 से पहले तो इस तरह का कोई घटना हुई नहीं प्रदेश में, अचानक से कैसे? जी, आपका प्रश्न क्या है? मेरा प्रश्न यह है कि ये सिरप कितनी खतरनाक है सर, और जो सरकार कह रही है कि ये तो ठीक है, लेकिन उसके बावजूद जाने क्यों जा रही है? डॉक्टर के हिसाब से आपको क्या लगता है सर? एज ए डॉक्टर मेरा ये कहना है कि मैं किसी सरकार विशेष पे नहीं जाना चाहता, लेकिन जो संसाधन खरीदे जाते हैं, चाहे वो दवाइयाँ हो, चाहे इक्विपमेंट हो, सब बहुत ही ज्यादा घटिया क्वालिटी के खरीदे जाते हैं। फिर प्रिकॉशन के ऊपर मैं बात करूंगा कि जितने भी हमारे बच्चों के पेरेंट्स हैं, उनको
2 से 5 साल के बच्चों को कफ सिरप नहीं देना चाहिए, न डॉक्टर को प्रेशराइज करना चाहिए, न काउंटर सेल से लाना चाहिए। इसके बजाय बच्चे को भाप दें, बच्चे का हाइड्रेशन प्रॉपर रखें और आवश्यकता हो तो डॉक्टर से लेकर मिल करके दवाई ले, सीधी दवाई नहीं ले। अच्छा, अक्सर बिल्कुल ये प्रदेश की जनता को दर्शक सुन रहे हैं तो उनको भी ध्यान में रखने वाली बात है। बहुत शुक्रिया आप सभी का चर्चा में शामिल होने के लिए। सिरप को लेकर के सावधानी बरतने की जरूरत है। सरकार जांच भी करवा रही है, कमेटी का भी गठन किया गया और साथ ही इसको बैन किया गया है। तो अगर पहले से कहीं आपके घर में ये पड़ी हुई खांसी की दवाई तो बिना डॉक्टर की प्रिस्क्रिप्शन के उनसे बातचीत करने के नहीं लें। नमस्कार।